हाय, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। मैं हूँ जवेद सिद्दीकी, मेरे साथ है। और एक बहुत ज़्यादा सैड न्यूज़ आई है इंडिया से, और पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, इंडिया हो, जितनी भी औरतें हैं, जितनी भी मैं कहती हूँ कि लड़कियां हैं, वो सब इतनी परेशान हैं। मतलब उनको यही होता है ना कि सिक्योरिटी नहीं है, सेफ्टी नहीं है। साउथ एशिया में बहुत सारी पाकिस्तानी लड़कियों का मैं देख रही थी कि वो अपनी स्टोरीज़ पर लगा रही है, इंस्टाग्राम स्टोरी पर। इवन इंडियन जो लड़कियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा बात कर रही है कि हम इस कंट्री में किसको वोट दें, जहाँ पे एक जो लड़की है, जो डॉक्टर है, इंडिपेंडेंट है, एजुकेटेड है, वो अपनी वर्किंग प्लेस में, और वर्किंग जी, प्लेस भी हॉस्पिटल है वो एक यार। पब्लिक प्लेस है ना, वो हाँ कोई भी आ हाँ सकता है। और कोई ऐसी जगहों पे तो ऐसा फील होता है कि हम सेफ सेफ हैं, है। हाँ, लेकिन ऐसी जगहों पर भी नहीं सेफ, तो फिर और कहाँ ही डॉक्टर जाएंगे फिर। डॉक्टर यानी कि एग्जैक्टली, जब हो, जिसकी एक इतनी इंडिपेंडेंट रिस्पेक्ट होती लड़की। है। हाँ, एग्जैक्टली, लेकिन अब ये है कि कलकत्ता में ये इंसिडेंट हुआ है, और बहुत ज़्यादा न्यूज़ सुनने में आ रही है कि उस पर काफ़ी वॉयलेंस भी हुआ है, उस पर बहुत तशद्दुद हुआ है, उसके फेस पे जो है वो मुक्के मारे गए हैं, लाइक काफ़ी उसको ब्रूटल तरीके से जो है उसका रेप हुआ है। लेकिन इतना ज़्यादा हमें आइडिया नहीं है कि अभी क्या हुआ है, तो अब हम वीडियो देखते हैं। ब्रूट इंडिया की ये वीडियो है, व्हाट हैपेंड इन द कलकत्ता हॉस्पिटल, वीडियो का नाम है। ये शुरू करते हैं और देखेंगे तो आइडिया होगा कि मज़ीद क्या हुआ है एक्चुअल में, और फिर हम अपनी जो भी ओपिनियन होगी हम लास्ट में डिस्कस। A Bluetooth headset helped Kolkata police crack a murder case. Sanjay Roy was accused of raping and murdering a 31-year-old on-duty doctor in Kolkata. There is no reason for him to be present at such an order. Hundreds of doctors took to the streets demanding justice for the 31-year-old victim. Doctor 36 ghante khade hokar patients ki seva karte hain, unke sath aisa hadsa hua hai to ye pure desh ke liye sharmnak baat hai. Here's what we know about the case. The incident took place on 8th August 2024 in the state-run R.J. Kar Medical College and Hospital. The deceased, a second-year student of the chest medicine department, was on night duty. She had dinner with her colleagues post midnight at the hospital seminar hall. Post dinner, her colleagues left the seminar hall, leaving her alone when she decided to take a nap. And the next morning, a semi-naked body was discovered with multiple injuries, lying on a mattress stained with blood. नाइट ड्यूटीज कोई अनकॉमन चीज नहीं है। एट अ स्ट्रेच 36 आवर्स की ड्यूटी कोई डॉक्टर करके 5 मिनट की रेस्ट लेने जा रहे और उसके साथ कुछ ऐसा इंसिडेंट हो रहा है, इट्स हॉरेंडस, इट हैज टू बी कंडेम्ड। सून आफ्टर द हॉस्पिटल अथॉरिटीज रिपोर्टेड द इंसिडेंट, द कोलकाता पुलिस बिगेन देयर इन्वेस्टिगेशन। द ऑटोप्सी रिपोर्ट रिवील्ड दैट शी हैड बीन सेक्सुअली अब्यूज्ड। इट्स अ गर्ल हु हैज बीन रेप्ड एंड मर्डर्ड in her own safe space, which is not okay. At the crime scene, the police collected evidence including a Bluetooth headphone which they found at the crime scene. The seminar hall didn't have any CCTV cameras, so the police reviewed the footage from the other CCTV cameras in the hospital and made a list of people who could have been involved in the crime. Among the suspects was Sanjay Roy, who was seen entering the building around 4 a.m. wearing a Bluetooth headphone around his neck. But 40 minutes later, when he exited the building, he didn't seem to have the Bluetooth device. The police called in all the suspects, including Roy, for further questioning. And during the investigation, they took away the mobile phones of all the suspects. After the interrogation, one of the officers decided to check the Bluetooth headphone by trying to pair it with the phones of each suspect. The headphone connected instantly to Sanjay Roy's phone, which led to his immediate arrest. While checking the CCTV footage, the police also noticed Roy acting suspiciously near the seminar hall where the murder took place. There is no reason for him to be present at such an order. Roy was a civic police volunteer. He was assigned to provide support and assistance to lower-ranked police officers who were hospitalized. He used to roam around in a t-shirt with Kolkata Police written on it, and his bike also had a Kolkata Police tag. According to reports, he had been married 4 times and 3 of his wives left him due to his misconduct, while his 4th wife died of cancer. The police revealed that he had free access to several departments of the hospital. We have started case under section 1031 and 64 BNS. Okay? So this is case of homicide as well as sexual assault. The police said that Roy had confessed to the crime. It's at the preliminary stage of investigation. Even further, KK Chilo, Chilona, he was the only one. These questions will get answered, you know, in due course of time. This incident triggered massive protests across the state. Doctors and medical staff from several hospitals in Kolkata raised questions about safety for women in the state. Many protesting doctors held a candle march, chanted slogans,
and even boycotted duty. Ek, do, teen, char. The junior doctors at R.G. Kar Medical College in Kolkata also demanded a judicial investigation, a written apology from the hospital authorities and compensation for the women's family. Amid the ongoing protest, the principal of the hospital, Dr. Sandeep Ghosh, resigned from his post on 11th August 2024, 3 days after the incident. इसका कारण है मेरा बदनामी हो रहा है, मेरा बदनामी हो रहा है सोशल मीडिया में, मेरा मेरा मुख पे कुछ भी बोली जा रहा है, इसके कारण से और एक जो लड़की का डेथ हुआ डॉक्टर, ये लड़की मेरा लड़की जैसा है, एक पेरेंट्स होने का नाते मैं रिजिग्नेशन देना सोचता हूँ. The opposition targeted the ममता बनर्जी गवर्नमेंट ओवर द इंसिडेंट. CBI इंक्वायरी क्यों नहीं करते? आज देश के डॉक्टर स्ट्राइक पर हैं. हैवानियत की गई उस बेचारी डॉक्टर के साथ. ममता जी क्या कर रही हैं आप? वेस्ट बंगाल चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी कॉल्ड द इंसिडेंट अनफॉर्चुनेट एंड सपोर्टेड द प्रोटेस्टर्स डिमांडिंग जस्टिस फॉर द विक्टिम. The Kolkata police assured that the investigation is proceeding in the right direction and they'll do whatever it takes to ensure a speedy trial. For us, he is a criminal of the highest order and we would see to it that he gets the highest punishment. Okay, I mean, itni zyada ek news ki परेशान करने वाली है ना कि औरत जो है, चाहे वो जितनी भी हम कहते हैं कॉम्पिटेंट है ये औरत, ये इंडिपेंडेंट है, इसको तो कोई मसला नहीं है, इसको तो कोई खतरा नहीं है. हाँ, ये आवाज उठा सकती है, लेकिन फिर भी यार देखो मुझे इतना बुरा लग रहा है देख के कि वो सिर्फ एक नैप लेने गई थी और उस जगह भी कोई कैमरा भी नहीं था. कैसा उसका लक है, अनलकी थी. हाँ, वहाँ पर कोई कैमरा भी नहीं था कि वो पकड़ा नहीं जा रहा मुजरिम जो है, लेकिन वो जिस तरह से पहुंचे हैं हेडफोन्स के जरिए कनेक्टेड था तो शायद वो हो. तो ये और ये जो था ना कि पूरा सीन के इतने डॉक्टर्स निकले हैं, पूरे इंडिया में जो डॉक्टर्स हैं, लेडी डॉक्टर्स जो हैं वो प्रोटेस्ट कर रही हैं, वो अपने स्लोगन लेके खड़ी हुई हैं कि हमें सेफ्टी चाहिए. इवन जो ममता जो बनर्जी ममता है, इन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा यू नो काफ़ी इन्होंने बोला है, काफ़ी exactly, प्रोटेस्ट वगैरह हर कोई बात कर रहा है. वही मैं भी देख रही थी कि हर कोई बात कर रहा है और ये वाकई सच में मुझे ऐसा लगता है कि इसमें अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट का कसूर नहीं है. हाँ, ये तो ऐसा तो बहुत से केसेस है कि घर में भी ऐसा हो जाता, हाँ, हो जाता है, हो जाता है. तो इसमें एक इंसान होने के नाते हमें अच्छा मैं ये देखती हूँ ना कि इंडिया में एक केस आया ना इस तरह का तो उसको इतनी हाइप मिली, इतनी हाइप मिली, लोग जो है वो प्रोटेस्ट पे निकल गए, पूरा इंडिया बात कर रहा है, पूरा यू नो वो ट्रेंड कर रहा है वो टॉपिक कि इनको जो है इंसाफ मिलना चाहिए, जस्टिस जो है वो इनको मिलना चाहिए. ऑन द अदर हैंड पाकिस्तान में इतने केसेस होते हैं, लाइक फैमिली के अंदर भी इस तरह के केसेस होते हैं क्योंकि जॉइंट फैमिलीज रह रही होती हैं, किसी का बाप फौत हो जाता है, किसी के यू नो जो करीबी रिश्ते होते हैं वो इस तरह से रेप करते हैं और वो मल्टीपल टाइम्स करते हैं और माएं जो है वो कुछ कहती नहीं है. लड़कियां बोलती तक नहीं है कब जाके ये स्टोरीज निकलती हैं, वो स्टोरीज रिवील मैं देख रही होती हूँ कि वो रिवील ही इतने सालों बाद होती है कि आप कहते हो कि यार इतनी दफा हुआ है. तो कुछ ऐसे होता है कि कुछ मेडअप स्टोरीज भी बनाते हैं कि TRP गेन होगी, TRP आएगी, लेकिन बहुत सारी स्टोरीज होती है जो कि रियल होती है पाकिस्तान में भी. और वो स्टोरी तो भाई वो इतनी है कि अब इंडिया जो है वो पूरा उसको प्रोटेस्ट कर रहा है, जर्नलिस्ट जो है वो कवर कर रहे हैं. मतलब हो ना कि अगर वो पकड़ा जाए, पता चल जाए कि वो है, उसको ऐसी पनिशमेंट होनी चाहिए उसके लिए कि आगे किसी की हिम्मत ना हो. अच्छा मुझे ये समझ नहीं आता कि इतना ज्यादा वो आता किधर से है कि आपके अंदर कि आप सोचते हो कि ये मैं काम कर लेता हूँ क्या होगा. और अगर देखा जाए वीडियो तो पता होता है कि अंजाम क्या होगा. हाँ. लेकिन फिर भी इतना आगे इंसान चला हाँ. जाता है, मतलब कुछ नजर नहीं आ रहा. ये एक ऐसी स्टोरी है कि बस इसके ऊपर कुछ हम कह नहीं सकते, हमारे पास वर्ड्स नहीं है इस पर कुछ कहने के लिए. आपकी यानी कि हमें काफ़ी ज़्यादा इसमें आइडिया हो गया है कि क्या इंसिडेंट हुआ है, लेकिन आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में और बता सकते हैं जो भी इसकी डिटेल्स हैं ताकि हमें भी ज़्यादा आइडिया हो कि भाई क्या और क्या क्या जो आई है और आगे जो डेवलपमेंट होनी है इस केस की. आई एम श्योर जो जो उसका वो है रेपिस्ट है उसको सज़ा मिलेगी, तो आगे डेवलपमेंट तो काफ़ी आएगी इस केस की. आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कॉमेंट बॉक्स में, लाइक करें, शेयर करें और देखते रहें इनसाइड रिएक्शन. टेक केयर.